लंबा सांस छोड़ दो। क्या बात है, ब्यूटीफुल। और एक लंबा सांस छोड़ दो। डन, एक्सेलेंट। जितना ढीला रखोगे ऐसे अचानक नहीं, खुद से लंबा सांस छोड़ दो। एक बार फिर से। डन, एक्सेलेंट। मेरा लोअर बैक में सडनली मैं बाइक चला के ऑफिस जा रहा था, एक दिन क्रैम्प आया तो फिर उसके बाद वो पेन गया ही नहीं। ये राखी के एक ये वीक ट्रीटमेंट के बाद कैसा फील हो रहा है? पहले से थोड़ा बेटर है। वही कंटिन्यू इसको कराते रहना होगा एटलीस्ट जब तक थोड़ा मतलब और ठीक नहीं हो रहा, तो वही जी। करते हैं। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर PS नियोगी, ऑस्टियोपैथी एंड कायरोप्रैक्टिक स्पेशलिस्ट। आज हम लोग के साथ कोई पेशेंट नहीं, एक यंगस्टर आया है, क्रिकेटर है, IT प्रोफेशनल में भी है। तो उनका एक लोअर बैक पेन से आया है। कैसे आया है उनसे जानते हैं हम लोग। रोहित, क्या प्रॉब्लम है, थोड़ा हम लोग को दर्शकों को बताओ। मेरा लोअर बैक में सडनली मैं बाइक चला के ऑफिस जा रहा था, एक दिन क्रैम्प आया तो फिर उसके बाद वो पेन गया ही नहीं। ये राखी के एक वीक पहले, अगस्त मंथ, ये जुलाई मंथ का बात है। उसके बाद से फिर वो पेन गया ही नहीं है। और फिर उसके बाद से मतलब वही मैं एक दो डॉक्टर ट्रीट करवाया हूँ, ऑर्थो वगैरह। अच्छा। तो पहले मैं एलोपैथी में गया था, तो एलोपैथी में 3-4 सेशन के बाद डॉक्टर ने बोला ये ठीक नहीं होगा, एक्सरसाइज वगैरह करने से आई कैन कंट्रोल द पेन, बट वो बढ़ेगा नहीं, बट वो ख़त्म नहीं होगा, वो ऐसे रहेगा। फिर उसके बाद मैं होम्योपैथी का दवाई खा रहा था, तो 3-4 महीने वो भी खाया। और फिर उसके बाद ठीक नहीं हुआ तो मैं फिर आपका गूगल किया था कि बेस्ट कायरोप्रैक्टिक डॉक्टर्स इन कोलकाता, तो आपका ही पहला आया, तो फिर मैं इधर आया आपसे बात करने। अच्छा, तो जैसे देख रहे हैं ऐसे कोई बीमारी कुछ है नहीं, फिट, बिल्कुल फिट इंसान है। स्पोर्ट्स में भी तो हूँ, स्पोर्ट्स भी खेलता है, एक्सरसाइज भी करता है, जिम भी करता है। तो अचानक कोई प्रॉब्लम हुआ था बाइक को लेकर, तो उसके बाद कोई डॉक्टर दिखाया था, ऑर्थोपेडिक, और मेडिसिन भी खाया, फिर होम्योपैथी भी किया। होम्योपैथी भी किया, पर डॉक्टर ने बोला कि नहीं, ये जो पेन है वो रहेगा, पूरा जाएगा नहीं, इसी का साथ रहना है। तो हम लोग रोहित को एसेस करेंगे, पूरा देखेंगे कौन स्ट्रक्चर प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है जो कि नहीं जा सकता है। आइए हम लोग देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, फिर उसका ट्रीटमेंट करेंगे। ये सब जगह में है पेन। फर्स्ट स्ट्रक्चर ये है आपका इलियो लंबर लिगामेंट, इसमें थोड़ा स्ट्रेन है इधर। इसमें L4 L5 और L5 S1 के डीप स्ट्रक्चर में भी प्रॉब्लम है, मस्कुलर है। इसमें ये लेफ्ट SI जॉइंट में भी थोड़ा डिस्फंक्शन है। ये सब जगह उसके वजह से उधर जाता इधर भी ज़्यादा हो रहा है, मतलब ये ग्लूटियस मीडियस का अपर लिप है। और ये सब में इरेक्टस स्पाइनी के जो अटैचमेंट है, सैक्रल अटैचमेंट, उसमें पेन है। और ये सब जगह में बस वहीं तक लास्ट है। स्ट्रक्चर हम लोग आइडेंटिफाई कर चुके हैं, हम लोग उसको रिलीज़ करेंगे। हाइपरवोल्ट पहले हम लोग यूज़ करके जो भी लोकल स्पैज़म है उसको कम करेंगे। ग्लूटियस मीडियस, थोड़ा सा पिरिफॉर्मिस के साइड, जितना यहाँ पे पैरास्पाइनल मसल है ऊपर तक थोड़ा स्पैज़म है, हम लोग उसको रिलीज़ करेंगे। रिलीज़, बेसिक रिलीज़ हमने किया। इसके बाद हम लोग थोड़ा डीप रिलीज़ करेंगे ISTM टूल से। इसका डेप्थ थोड़ा और भी अंदर जाएगा, काफ़ी अच्छा रिलीफ होता है, डीप रिलीज़ होता है। पर हम लोग जो स्ट्रक्चर है गया नहीं पेन, क्योंकि एक एंड में थोड़ा रह जाता है स्ट्रेन, वो रह गया। उसके लिए हम लोग थोड़ा जितना ज़्यादा डीप हो सके हम लोग रिलीज़ करेंगे। हम लोग मस्कुलर रिलीज़ किया, लिगामेंट भी रिलीज़ किया। अभी जो जॉइंट का एडजस्टमेंट है, कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट हम लोग करेंगे। इसको होल्ड करो, होल्ड करो, कीप योर बॉडी रिलैक्स्ड। बॉडी टाइट नहीं करना है, ढीला, एकदम ढीला, टाइट नहीं करना है, लूज रखो, लूज रखो। लंबा सांस छोड़ दो। क्या बात है, ब्यूटीफुल। और एक लंबा सांस छोड़ दो। डन, एक्सीलेंट। बॉडी एकदम आप ढीला रखो, होल्ड योर एल्बोज, ऑलरेडी एडजस्टेड, एकदम ढीला। जितना ढीला रखोगे ऐसे अचानक
अचानक नहीं, खुद से लंबा सांस छोड़ दो। क्या बात है, वेरी गुड। एक बार फिर से डन, एक्सीलेंट। लंबा डीप ब्रीथ, छोड़ दो मुंह से। हम लोग का मसल रिलीज और जॉइंट का एडजस्टमेंट हो गया। अभी हम लोग जॉइंट नीडलिंग करेंगे। हम लोग पहले से मार्क करके रखें। ग्लूटियस मीडियस का करेंगे हम लोग। थोड़ा बड़ा नीडल लगता है उसमें, तो हम लोग पहले से ही मार्क करके रखें। जहाँ स्ट्रेन ज़्यादा है, पेन ज़्यादा है। कीप ब्रीदिंग रोहित, ब्रीथ करते रहो, हार्ड नहीं करना है। मसल का डेप्थ एसेस करके नीडल का साइज़ हम लोग डिसाइड करते हैं। स्टॉप द फाइबर्स। ट्रीटमेंट ख़त्म हो चुका है। ट्रीटमेंट का जो स्ट्रक्चर है हमने में बताया। ग्लूटियस मीडियस का थोड़ा स्ट्रेन था, इलियोलंबर का थोड़ा स्प्रेन उसमें भी था, जॉइंट का थोड़ा मिसअलाइनमेंट था, थोड़ा सा एसाइड जॉइंट डिस्कम्फर्ट था, तो उसका भी डिसफंक्शन था जो हम लोग ने करेक्ट किया। अभी करने के बाद कैसा फील हो रहा है रोहित से जानेंगे। रोहित, ये ट्रीटमेंट के बाद कैसा फील हो रहा है? पहले से थोड़ा बेटर है। वही कंटिन्यू इसको कराते रहना होगा एटलीस्ट जब तक थोड़ा मतलब और ठीक नहीं हो रहा, तो वही जी जी, करते हैं। ठीक है। तो देख रहे हैं जैसे जो स्ट्रेंथ था अभी काफ़ी कम है, पूरा अभी गया नहीं है, थोड़ा सा है। अब लोग का सेशन भी थोड़ा बाकी है। हम लोग आशा करते हैं ये पूरा एकदम ठीक हो जाएगा। तो देख रहे हैं जैसे ये मस्कुलोस्केलेटल किसी भी प्रॉब्लम में ये ऑस्टियोपैथी या कायरोप्रैक्टिक बहुत अच्छा काम करता है। मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम मतलब आपका किसी भी मसल का प्रॉब्लम, लिगामेंट, बोन, जॉइंट, ये जो प्रॉब्लम होता है ऑर्गन को छोड़ के, ये सब आपका मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम में आता है। किसी भी मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम में ऑस्टियोपैथी या कायरोप्रैक्टिक ज़रूर ट्राई कीजिए, अच्छा रिस्पॉन्ड करता है। तब तक के लिए, ये वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। अच्छा रहिए, स्टे फिट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।